हेलो फ्रेंड्स, मैं आपको आज मैंने न्यू डेक परचेज़ करा है सोनी MHC-V83D, जिसकी मैं आपको साउंड क्वालिटी दिखाऊंगा और जिसको बताऊंगा कि एक बड़े पार्टी हॉल के लिए ये कितना सफिशिएंट है। अगर हम बात करें, देखिए इसके कुछ फ़ीचर्स हैं, आप ऊपर देख पाएँ तो आप पार्टी के बहुत सारे फ़ीचर्स में दे रखे हैं, जिसमें आपको मैं अभी ज़्यादा बताऊँगा इसके बारे में। इससे पहले जो मैं डेक यूज़ कर रहा हूँ वो ये वाला है, देख सकते हैं। ये भी 5.2 है सोनी का और इसका नाम है मुखेटी। 1580 वाट का 5.2 चैनल स्पीकर हैं। और अगर मैं सच्ची आपको प्रैक्टिकल बात बताऊँ तो इससे भी ज़्यादा अच्छी आवाज़ जो साउंड क्वालिटी है इस पार्टी हॉल में इसकी है। अगर मैं आपको थोड़ा सा भी दिखाऊँ हमारा पार्टी हॉल कितना बड़ा है, देखिए ये देखिए हमारा पार्टी हॉल, ये बहुत बड़ा पार्टी हॉल है। हमारा रेस्टोरेंट है, रेस्टोरेंट के लिए हम लोगों ने परचेज़ किया है और बहुत ही ज़बरदस्त साउंड क्वालिटी है इस स्पीकर की। देखिए साउंड क्वालिटी की बात करूँ, I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt बहुत ही ज़बरदस्त। बहुत ही ज़बरदस्त साउंड क्वालिटी है। अगर आप अपने पार्टी हॉल के लिए लेना चाह रहे हैं तो ये बेस्ट चॉइस रहेगी आपके लिए। और भी वीडियो अपलोड करूँगा इसके लिए, बात के बारे में और सोनी के डेको के बारे में आपके लिए मैं।